कुछ नीचे माझी हाइट है आणखी दाखवा सर एक बार वापस ये हुआ, ये देखो ये पहला नंबर सिंपल। इसको थोड़ा सा आगे लिया पैर के ऊपर, ये दूसरा नंबर। इसको थोड़ा सा और आगे लिया, ये तीसरा नंबर, ये चौथा नंबर। और सब में एक ही होगा। बस आपको समझना है कि पेशेंट को कितना रिलीफ हो रहा है, किससे नहीं हो रहा है। दबाना हिट के ऊपर ही ना।